नसीब है, ये असलियत या ड्रीम है, या मेरा सिर्फ नसीब है। ऐसी लड़की जो खुद करे ग्राइंड, जब पूछे उसे टाइम वो बोलती हमारा है। जो चेक करे लाइन, मुझे पूछे फम फाइन, पूछा क्या खाया है, चेक करो। ये हिट एंड रन वाला कोई केस नहीं है ना, ये पुलिस शोर वाला कोई चेस नहीं है ना। We can never be friends, we can never just pretend. और तू ही मेरी rider, rider